तो देवी जी ने लिफ्ट दिया है जोशीमठ तक साले पूरे 45 किलोमीटर की यात्रा। देवी जी आपकी बाइक तो एकदम शानदार है। आप देख रहे हैं लंगूर लाल ब्लॉग। अब मैं निकल चुका हूँ गौरीकुंड के लिए, जहाँ से शुरू होगी हमारी केदारनाथ की चढ़ाई। भक्तजन भी साथ में है। जय भोलेनाथ। बाबा, यहाँ का माहौल तो ठंडा है, लेकिन इसका पानी इतना गर्म क्यों है? दोस्तों, गौरीकुंड से केदारनाथ धाम के लिए ट्रैकिंग शुरू कर दिया है। गौरीकुंड पे बाबा पूछे, इतना ठंड है फिर पानी गर्म क्यों है? आपको पता हो तो बताना जरूर। दोस्तों, पास में एक और यात्री ने टेंट लगाया है।